अरे दिया, बर्तन धोकर उन्हें ऐसे ही स्लैब पर छोड़ दिया। दीदी थोड़ी देर में रख दूंगी। बाद में क्यों, अभी क्यों नहीं? ये तुम्हारा ससुराल है, मायका नहीं। और बर्तन को धोकर ड्रॉर में रखने का रिवाज है, ना कि इस तरह छोड़ने का। मैं जा रही हूँ, ये सब साफ कर देना। ठीक है, करती हूँ। पता नहीं किस मनहूस घड़ी में मैंने इनसे कहा था कि मुझे घर के तौर तरीके सिखाएं, बड़ी बहन की तरह। पर ये बहन की तरह सिखा कम, सास की तरह रौब ज्यादा झाड़ रही हैं। खुद को सास समझ रही है मेरी। इस तरह आस्था घर में आई, अपनी नई नवेली देवरानी पर भड़क जाती है। अब इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं और रात को जब दिया खाना बनाकर खाना डाइनिंग टेबल पर लेकर जाने लगती है तो आस्था टाइम देखकर दिया से कहती है, रात के 9 बज गए हैं और तुम हमारे लिए अब खाना लेकर जा रही हो? और ये क्या, खाना बनाकर गंदे बर्तन सिंक में ही छोड़ दिए? हाँ दीदी, सबके खाने के बाद सारे बर्तन एक साथ साफ करके रख दूंगी। चलो, बर्तन तो तुम एक साथ साफ कर लोगी, पर ये स्लैब, ये कब साफ करोगी? खाना बनने के बाद हाथ के हाथ सारे काम कर लिया करो, काम आसान हो जाएगा। अब पहले रसोई साफ करो, उसके बाद खाना लगाना। वैसे भी लेट तो हो ही चुका है, थोड़ा लेट और सही। इनका मुंह हर वक्त बना ही रहता है, जब देखो चपड़ चपड़ ही करती रहती हैं। ऐसा लगता है जेठानी नहीं, सास है मेरी। दिया मुंह बनाकर पहले रसोई साफ करती है, उसके बाद सबके लिए खाना लगाती है। खाना खाने के बाद एक बार फिर आस्था टाइम देखकर दिया को सुनाने लगती है। समय देख रही हो दिया, 10 से ऊपर बज गए हैं। अगर तुम मेरी बात नहीं मानती तो तुम्हें 12 बज जाते काम खत्म करने में। खुद तो कुछ करती नहीं है, बस मुझे सुनाती रहती हैं। समय देखती नहीं है कि इनका मुंह चलना शुरू हो जाता है। एक बार फिर दिया मुंह बनाकर रात के सारे बर्तन साफ करके ड्रॉर में रखकर रसोई पूरी साफ करके सोने के लिए जाती है। और इसी तरह हर रोज आस्था छोटी छोटी बातों को लेकर दिया से लड़ती रहती है। माँ जी, सारी गलती आपकी है। आपने अपनी छोटी बहू को बहुत छूट दे रखी है, तभी तो वो सुबह के 7 बजे तक सो रही है। अरे इस वक्त तो नाश्ता तैयार हो जाना चाहिए। बहू, किसी वक्त तो अपना मुंह बंद कर ले। सुबह सुबह तेरा भजन शुरू हो जाता है और रात में सोने से पहले भी हमें तेरा ही भजन सुनना पड़ता है। इतना चपड़ चपड़ क्यों करती है तू? माँ जी, मैं अच्छी चीज के लिए बोल रही हूँ तो मैं चपड़ चपड़ करती हूँ? ना बोलूं तो मैं बहुत अच्छी हूँ। मुझे क्या है, चढ़ाओ अपनी छोटी बहू को सर पर। देखना एक दिन वो घर का कोई काम नहीं करेगी, फिर आपको ही करना पड़ेगा। दिया जैसे ही अपने कमरे से उठकर बाहर आती है, वो अपनी जेठानी की बातें सुनकर मुंह बनाते हुए आस्था से बोलती है, दीदी, आप मेरी और माँ जी की चिंता मत करो। बस आप अपना चपड़ चपड़ करना बंद कर दो। जिस दिन आपकी चपड़ चपड़ बंद हो गई ना, उस दिन इस घर में सफाई और शांति दोनों आ जाएंगी। लो, गूंगा भी बोला। देख रही हो माँ जी, आपकी बहू मुंह में जो दही जमा कर बैठी थी, आज उसका भी मुंह खुल रहा है। अरे तुम दोनों सुबह का नाश्ता बनाओगी या यूं ही लड़ती रहोगी? अरे सबके घरों में सुबह सुबह भजन की आवाज आती है और मेरे घर से चपड़ चपड़ की आवाज आती है। आस्था छोटी सी बात का बतंगड़ बनाकर घर के कामों में लग जाती है और वो जिस भी काम को करती उसका बखान करती। मैं 1 हफ्ते से रसोई में नहीं आई तो रसोई का क्या हाल कर दिया है इसने। जरा भी सफाई नहीं है इसके हाथों में। क्या सफाई नहीं है दीदी? सारा काम मैं अकेले करती हूँ, आप तो बस बैठे बैठे हुक्म देती हैं और चपड़ चपड़ करती हो। हाँ, अब कोई काम नहीं है ना मेरे पास, इसीलिए बस मैं चपड़ चपड़ करती हूँ। अब हटो, मुझे कपड़े भी धोने हैं। उस दिन आस्था पूरे दिन बस दिया से लड़ाई ही करती है। देखते ही देखते पूरा दिन बीत जाता है और रात को 2 बजे जब आस्था रसोई में पानी पीने के लिए जाती है तो वो देखती है कि दिया ने फ्रिज से बोतल निकालकर गिलास में पानी पी रही है और पानी पीकर गिलास और बोतल बाहर रखकर जा रही है। ये देख आस्था दिया से कहती है, ये क्या हरकत है दिया? तुमने पानी पीकर ग्लास और बोतल बाहर ही छोड़ दिया। बोतल को फ्रिज में रखो और ग्लास को धोकर रखो। अगर तुम्हारे जूठे ग्लास में माँ जी ने या मेरे पति ने पानी पी लिया तो जानती हो ना कितना बड़ा अनर्थ हो जाएगा। दीदी, आपको रात के 2 बजे भी चैन नहीं है? आप यहाँ पर रात के 2 बजे मुझसे लड़ने के लिए आई हैं? मैं यहाँ तुमसे लड़ने के लिए नहीं, पानी पीने के लिए आई थी। पर तुम्हारी हरकतें ऐसी हैं कि कोई भी तुम्हें सीख देने लगे। ये भगवान, मेरी जेठानी को थोड़ी सद्बुद्धि दो। दिया इतना बोलकर सोने के लिए चली जाती है, जिसके बाद आस्था खुद पानी की बोतल फ्रिज में रखती है और उसे बड़बड़ाते हुए गिलास भी धोकर रखती है। अब ऐसे ही अगले दिन आस्था पानी की बोतल भरते हुए दिया को सुनाती है, इस घर में कुछ लोग अपने आप को बहू नहीं सास समझती हैं। रात के 2 बजे उठकर पानी तो पी लेते हैं, पर उनसे बोतल नहीं भरी जाती और ना ही बोतल फ्रिज में रखी जाती है। दीदी, आपको जो बोलना है मुझे डायरेक्ट बोलो, ऐसे बातों को घुमाने की जरूरत नहीं है। हे भगवान, मैं तुम दोनों की लड़ाई से परेशान हो गई हूँ।
तुम दोनों देवरानी जेठानी कम और मुझे दुश्मन ज्यादा लगती हो। माँ जी, मैं थोड़ा बोल देती हूँ इसीलिए मैं बुरी हूँ और सबकी दुश्मन हूँ, पर अब से मैं कुछ बोलूंगी ही नहीं। आस्था सबसे नाराज होकर अपने कमरे में चली जाती है और पूरा दिन बीत जाता है, पर आस्था कमरे से बाहर नहीं आती और रात के 2 बजे एकदम से उसे याद आता है कि कुछ दिन पहले आस्था ने अपनी देवरानी को कुछ पैसे दिए थे और वो पैसे उसे सुबह सुबह अपने पति को देने हैं। बस अब क्या था, आस्था रात के 2 बजे अपनी देवरानी के दरवाजे पर आ जाती है और दरवाजा पीटते हुए कहती है, अरे दिया उठो, ऐसी भी कौन सी नींद में सो गई हो कि दरवाजा खोलने का नाम ही नहीं ले रही। अरे मैं अपने पैसे तुमसे लेना क्या भूल गई, तुमने तो मुझे पैसे भी नहीं दिए, मुझे कल तुम्हारे जेठ जी को वो पैसे देने हैं, उठो। अरे यार दीपांशु, कैसी भाभी है तुम्हारी, इनको रात के 2 बजे भी चैन नहीं है क्या? अरे पैसे ही तो चाहिए थे, सुबह मांग लेती, मैं कौन सा विदेश में रहती हूँ, और जेठ जी तो 10 बजे ऑफिस जाते, इन्होंने तो मेरी जिंदगी ही खराब कर दी है। अरे खोलो, बहुत अच्छे से जानती हूँ मैं तुम्हें, तुम बस मुझे परेशान करने के लिए सोने का नाटक कर रही हो। रुको, मैं देता हूँ भाभी को उनके पैसे। दीपांशु दिया से पैसे लेकर दरवाजा खोलता है और अपनी भाभी के हाथ में पकड़ाकर फिर से दरवाजा बंद कर देता है। ये बात आस्था को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो बाहर सोफे पर बैठकर चपड़ चपड़ करने लगती है। इसे कहते हैं बीवी का गुलाम। ये नहीं कि पैसे देते हुए एक बार ये कह दूं कि भाभी गलती हो गई, भूल गई थी मेरी बीवी, पर देखो कैसे मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। आस्था सारी रात चपड़ चपड़ करते हुए बाहर सोफे पर ही सो जाती है और अगली सुबह अपने पति को वो पैसे देती है और इस तरह पूरा दिन बीत जाता है और रात को आस्था को नींद नहीं आती और वो हॉल में घूमते हुए खुद से बातें करने लगती है। पता नहीं मेरे ससुराल वालों का क्या होगा, देवर जी तो देवरानी के पल्लू से ऐसे बंध गए हैं, उन्हें तो सही और गलत ही नजर नहीं आता, और माँ जी तो अपनी छोटी बहू के खिलाफ सुन ही नहीं सकती। देखो सोफे के नीचे कितनी गंदगी है, सही से झाड़ू भी नहीं लगाती, और बाथरूम में 2 दिन के कपड़े अभी तक रखे हैं, अब उसे मैं ही साफ करूंगी तो होगा। इस लड़की में तो रत्ती भर की भी सफाई नहीं है। आस्था पूरे घर में इधर से उधर घूमते हुए बड़बड़ा रही थी, जिस वजह से सभी की आंखें खुल जाती हैं और सभी लोग अपने कमरे से बाहर निकल कर आते हैं और कल्पना अपनी बहू से कहती है, बहू तुझे रात को भी चैन नहीं है ना? अरे मेरी माँ, मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, कम से कम रात तो छोड़ती आकर अपनी चपड़ चपड़। तू रात में भी भूतों की तरह क्यों चपड़ चपड़ करती रहती है? माँ जी, दीदी को नींद नहीं आती तो दीदी सोचती है क्यों ना रात को 2 बजे ही चपड़ चपड़ करके अपने साथ सबकी नींद खराब कर दूं। भाभी आप इन सब के बारे में सुबह भी तो बात कर सकती है ना, जब सब सो रहे हैं तो आप क्यों घर की सफाई देख रही हैं? कौन सा कोना साफ है और कौन सा कोना गंदा? अरे रात के 2 बजे ये सब ड्रामा करने का क्या मतलब है? आप जानती हैं ना पापा की तबीयत कितनी खराब रहती है। आस्था सब सही कह रहे हैं, तुमने सबके नाक में दम कर दिया है। हम सब रात के 2 बजे तुम्हारी इस चपड़ चपड़ से परेशान हो चुके हैं। मैं चपड़ चपड़ करती हूँ? देखो जरा घर की हालत, ये दिया की बच्ची कोई भी काम ढंग से नहीं करती, सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। मैंने इसे बोला कपड़े धो लेना, 2 दिन से कपड़े बाथरूम में रखे, पर इसने हाथ नहीं लगाया। देखो सोफे के नीचे कितनी धूल जमी है, ये कभी सोफे के नीचे सफाई नहीं करती। दीवारों पर जितनी भी पेंटिंग तस्वीरें लगी हैं उन सभी पर धूल जमा हो चुकी है। अरे बहू, तो तू साफ कर दे, रात के 2 बजे चपड़ चपड़ क्यों कर रही है? वैसे भी तू तो सफाई की देवी है ना, इस घर को तू ही तो साफ रखती है, हम नहीं कर सकते कुछ, इसीलिए अब तू अपना मुंह बंद कर। और रही घर के कामों की बात, तो अब तुम दोनों को कुछ करने की जरूरत नहीं है, मैं बुढ़िया खुद संभाल लूंगी सब कुछ। आस्था अब तो शर्म कर लो और अपनी गलती मान लो। माँ जी, आज आपको मेरा ये सब करना सही नहीं लग रहा, पर आपने भी तो कभी मेरे साथ ऐसा किया था, आप भी मेरे काम में नुक्स निकालती थी। हाँ मैंने ये सब किया था, वो गलती थी मेरी और उसका पछतावा भी है, पर वही सब तू छोटी के साथ करेगी तो ये ठीक नहीं है ना। उसे प्यार से बता, दोनों बहनों की तरह रहो। माँ जी, आपकी ये छोटी बहू भी कम नहीं है, ये प्यार से नहीं मानने वाली, और अगर आप लोगों को लगता है कि मैं जानबूझकर ऐसा करती हूँ तो ठीक है, मैं अब से कुछ नहीं बोलूंगी। आस्था को उस रात अपने सभी घर वालों की बात बहुत बुरी लगती है और अगले दिन से वो चपड़ चपड़ करना बंद कर देती है। सास उससे माफी मांगती है पर आस्था नाराज रहती है। इसी नाराजगी में अब अगर उसे कोई काम पसंद नहीं आता तो वो खुद कर लेती है, पर किसी के सामने अपना मुंह नहीं खोलती और आस्था की बंद जुबान से सभी घर वालों को शांति मिलती है। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। वैसे क्या आपके भी परिवार में कोई है जिसकी चपड़ चपड़ से आप भी परेशान आ जाते हैं? कमेंट में शेयर करना ना भूलें।